अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है। अच्छा, कई दिनों से मेरी वीडियो नहीं आ पा रही, तो काम में थोड़ा ज़्यादा मसरूफ़ था। तो काफ़ी लोगों के मुझे मैसेजेस आ रहे थे कि यार वो फ़लाना मोबाइल और वीडियोज़ वगैरह भी नहीं आ रही आपकी। तो काम का जो है प्रेशर थोड़ा ज़्यादा था, तो इस वजह से टाइम नहीं मिल पा रहा था। इंशाल्लाह अब से फिर दोबारा से रोज़ इंशाल्लाह वीडियो बना करेगी और रोज़ चैनल पे अपडेट हुआ करेगी, ठीक है, इंशाल्लाह। और अच्छा, दूसरे शहरों से मुझे मैसेजेस आते हैं कि यार हमने ये सीखना है, रिपेयरिंग का काम आप सिखाते हो। देखा, हमारे पास अभी ऐसा कोई इंस्टीट्यूट वगैरह ओपन नहीं है फ़िलहाल। तो इंशाल्लाह जैसे ओपन होगी, कमिंग सून है, इंशाल्लाह जैसे होगा फिर आपको अपडेट देते हैं। जज़ाक।